ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੀ ਛੋਟੀ ਪੈ ਜਾਵੇ, ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਲਓ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹੀ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰੋ, ਜਿੰਨੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰੋਗੇ ਉਹਨੇ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਕਲੋਜ਼ ਜਾਓਗੇ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਸਭ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਕੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਸਵਰੂਪ ਦੀ ਸੇਵਾ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਸਵਰੂਪ ਸਾਰੇ ਹੀ ਘਰਾਂ ਚ ਲੱਗੇ ਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਨਿਤਨੇਮ ਬਣਾਓ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਸਵਰੂਪ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੋ। ਹੋਰ ਇੱਕ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਸਵਰੂਪ ਬਣਾ ਕੇ ਮੰਦਿਰ ਚ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਨੇ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਕਦੀ ਵੀ ਧੂਫ ਨਾ ਤਕਾਓ। ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਕਸ਼ਾਤ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਚ, ਉਹਦੇ ਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਧੂਫ ਤਕਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ 2 ਮਿੰਟ ਵੀ ਸਮੋਕੀ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਆਪਣੀ ਨੋਸਟ੍ਰਿਲ ਚ, ਆਪਣੇ ਨਾਸਾਂ ਚ ਧੂੰਆਂ ਨਹੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ? ਤੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਧੂਫ 24 ਘੰਟੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ? ਨਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੋ, ਸਵਰੂਪ ਸਾਫ ਕਰੋ, ਦਿਨ ਨਿਤ ਨੇਮ ਕਰਕੇ ਟਿੱਕਾ ਲਗਾਓ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਜਲ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰੋ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਅੰਗ ਸੰਗ ਰੱਖੋ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਡਿਸਕਸ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਨੇ ਹੀ ਕੰਮ ਆਉਣਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਸੰਗਤ ਨੂੰ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਮਾੜੀ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਹ ਚੰਗੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਬਿਲਕੁ�ਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੰਪੇਅਰ, ਉਹਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਕੰਕਲੂਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਸੰਗਤ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰੋ, ਸੰਗਤ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਚ ਲੱਗੋ, ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ, ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਹਿੰਦਾ, ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਸੰਗਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਛੋਟੀ ਜਾਂ ਵੱਡੀ ਆਪਣੇ ਲਈ ਦਵੇਸ਼ ਭਾਵਨਾ ਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਜਿੱਦਣ ਆ ਗਈ, ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰਮ ਹੈ ਉਹ ਆਟੋਮੋਡ ਚ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਮ ਚ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ ਬੜਾ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ ਬੜਾ ਪੋਲਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਡੁਗਰੀ ਮੰਦਿਰ ਦੀ। ਇਸ ਸਰੀਰ ਨੂੰ, ਇਸ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਜਨਮ ਸਥਲੀ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਤਪੋ ਭੂਮੀ, ਗੁਰੂ ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਉਹ ਅਮਰਨਾਥਰੀ ਗੁਫਾ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਤਾਂ ਸੱਤ ਸ਼ਿਵਲਿੰਗ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਸ ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਲਾਲਾਂ ਦਾ ਲਾਲ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਚੱਟ ਚੱਟ ਕੇ ਵੀ ਮਿੱਟੀ ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਤੇ ਬਸ ਉਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਜਿੰਨਾ ਕਰੀਏ ਉਹ ਘੱਟ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਭਤੀਜੇ ਗੌਰਵ ਅੰਕਲ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਉਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨਾਲ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡੁਗਰੀ ਧਾਮ ਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਦਾ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾਤਾ ਸੰਗਤ ਚ। ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਮਲਟੀ ਸਪੈਸ਼ਲਿਟੀ ਹੋਸਪਿਟਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਖੰਨੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਔਰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਆਸ ਪਾਸ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ। ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟੈਂਡਰਡ ਆਫ ਲਿਵਿੰਗ ਦੇਖੋ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸੰਗਤ ਚ। ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਭਤੀਜੇ ਗੌਰਵ ਅੰਕਲ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਲੰਬੀਆਂ ਉਮਰਾਂ ਦੇਣ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਪ੍ਰੋਟੋਕਾਲ ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਏਦਾਂ ਹੀ ਫੈਸਿਲਿਟੀਆਂ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਤਸੰਗ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਸਤਸੰਗ ਵਾਸਤੇ ਕਦੀ ਨਾ ਸੋਚੋ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਆਹ ਖਿਲਾ ਦੂੰ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਉਹ ਖਿਲਾ ਦੂੰ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਉਹ ਡੁਗਰੀ ਦੀ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਭੱਜਦੇ ਭੱਜਦੇ ਸੁੱਕੀ ਰੋਟੀ ਲੈ ਕੇ ਉੱਪਰ ਕੁੱਟੀ ਹੋਈ ਚਟਨੀ ਖਾ ਕੇ ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਇਮੈਜਿਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਉਸ ਨੰਨੇ ਨੰਨੇ ਪੈਰਾਂ ਨਾਲ ਪਤਾ ਨੀ ਕਿਹਦਾ ਕਿਹਦਾ ਕਲਿਆਣ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਨੇ, ਉਹ ਸ਼ਿਵ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੀ ਪਤਾ, ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਾ ਵੀ ਨੀ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਹੀ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਦਿਲੋਂ ਜੁੜੋ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਮੰਗਣ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਗੁਰੂ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਰਾਈ ਕਲੀਨ ਕਰਦਾ। ਅਸੀਂ ਇੰਨੇ ਆਪਣੀ ਮੰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਜੇ ਹੋਏ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਲਿਬੜ ਕੇ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਕੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਮੰਗਦਾ? ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਦਿੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਕੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋ? ਕਦੇ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖਿਓ। ਇਹ ਗੱਲ ਤੇ ਬੜਾ ਇੱਕ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹੀਏ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਕੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ? ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ, ਇੱਕ ਪਿਆਰ, ਸੰਗਤ ਦਾ ਸਨਮਾਨ। ਹੋਰ ਗੁਰੂ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ ਕੀ ਮੰਗਦਾ? ਇੱਕ ਮੁਰਝਾਏ ਹੋਏ ਫੁੱਲ ਦੀ ਡੰਡੀ ਵੀ ਦੇ ਦੋਗੇ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਮੇਰੀ ਖੁਰਾਕ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨੇ ਪਰਿਵਾਰ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ? ਤੇਰੀ ਸੁਣ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰਿਲੇਟਿਵ ਆ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਇਰੀਟੇਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੇਰੀ ਸੰਗਤ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਗੁਰੂ ਆਇਆ ਮੇਰੇ ਘਰ ਚੱਲ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚੋ, ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਸੰਗਤ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰੋ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਇਸ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਸੰਗਤ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਚਾਣਾ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਜੋਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਅੱਗੇ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ,
मंदिर बंद है ना, गुरु जी कितने नहीं है, गुरु जी थोड़े अंदर ने, घर बैठो, तुसी बैठो, नाल बैठे संगत, नाल बैठे गुरु जी। भाई अपने घर जोत जला के संगत कर लो यार, कितने जाने की लोड़ नहीं है, गुरु कितने नहीं है, गुरु थोड़े अंदर है, सिर्फ उन्हें पहचानन दी करो। कहते सी किसी को गया गुरु जी को, एक लेडीज जाती सी गुरु जी, गुरु कहता गुरु जी ने की किया है, वो कहते सिर्फ अपने विजन नु साफ करो, सोच ते तेरे मैल नहीं है, तेरे फेस ते मैल नहीं है, मैल तेरे विजन ते है, मैल तेरे अक्स ते है, मैल तेरे सोचन दे शीशे ते है, उनू साफ कर। वो कदों साफ होएगा, जो तुसी अपने विचारा नु, अपने अपना प्यार अपने गुरु दे प्रति, अपना विश्वास अपने गुरु दे प्रति प्रकट करोगे, तो वो सारी जड़ी है वो चीजा वो गुरु जी तक पहुंचे। अज एक नवा ट्रेंड बन गया, गुरु जी ने मैनू आ दिता, गुरु जी ने मैनू ओ दिता, गुरु जी मेरे आ काम करते ने, गुरु जी ने मैनू मेरा बिजनेस देता, गुरु जी ने मैनू बच्चा देता। संगत जी इमेजिन करूंगे गुरु जी की करते ने, गुरु जी कहते सीगे कि मैं तिया किस्मत वालियां नू दिना है। तेरी सुनिए गुरु जी लेडीज नू अपनी सेवा ज्यादा क्यों कराते सी, क्यों? क्योंकि गुरु जी कहते सी कि लेडीज जड़ी है वो एक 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 घर तो फुल खिलता है, दूसरे घर की रौनक बढ़ाती है। सब ना पहला गुरु जी जेंट्स नू क्यों नहीं दिंदे सी, मांगते सी, वो कहते इन्हें कंजर ने कहना है कि मैं सब ना पहला मैंने बिजनेस दे दियो, मैनू आ दे दियो, मैनू फलाना दे दियो, मैनू टिब्बा दे दियो। पर जिहड़ी एक आंटी है जिन्हों गुरु जी ने एक रिस्पेक्टेड, साड़ी माँ भी है, साड़ी भैन भी है, साड़ी संगत भी है, वो की कहती है, उन्हें सब पहला अपने पेकिया वास्ते, अपने माँ बाप वास्ते, फिर अपने सास सहुरे वास्ते, फिर अपने बच्चों वास्ते। गुरु जी कहते ये तो सतियां है, ये तो सत माता का रूप ने, इन्हें रिस्पैक्ट करया कर अपनी लेडीज की, अपने बच्चों की जिन्नी कर सकते। गुरु जी कहते लंगर लगाओ जिथे मर्जी करो, लंगर ता खाओ जे किसी भुखे ने नाच खुवाया। एक गल होर देखो, तुसी कहने हो मैं पहला कढ़ो संगत जी, जो मैं कढ़ूंगे ना संगत का वर्ड यूज करो, जो इस संगत की सैलरी आती है ना, वो दस बंदना किसी को देने की लोड़ नहीं है। अजकल गर्मी बड़ी पै रही है, गुरु जी बहुत खुश होंगे ने, क्योंकि उस चिड़िया के बीच भी गुरु जी की दिती हुई रूह विचर रही है। बर्तन रख दो पानी का, थोड़ा जा दाना पा दियो यार, पता नहीं कड़ी रूह थोड़े को आई है चल के गुरु जी, और वो किस्मत तो भागा वाला दिन है जो थोड़े घर कोई खुश हो गया जाऊगा, वो भी मन च जाए गुरु जी निकले, बोल नहीं सकता पर कम से कम वो चल के तो आंदा ना। जे कभी किसी ने कुछ दे नहीं सकते, कभी उन्होंने कुछ कहो ना, हाथ जोड़ दे उहदे अगे, पता नहीं किस रूप च गुरु ने आके तुहाडी परीक्षा लै लिया। और ये सोचो कभी कि गुरु तुहाडी परीक्षा कभी ना, तुसी कभी गुरु की परीक्षा ना लई, हमेशा गुरु जी ने कहो गुरु जी मेरा हाथ, मैं तुहाडा हाथ नहीं फड़ना, तुसी मेरा हाथ फड़ना, तुहाडा फड़िया होया हाथ छुट जाऊगा। जब गुरु ने तुहाडा हाथ पकड़ना ना संगत जी, उदो छुटना नहीं है, उदो तुहानू उन्होंने पाप सागर तो पार लै जाना। कभी ना सोचो फलाना ये है, टिमका ये है, ओदे करम एदे करम, जे वो चंगा टाइम कर रहे हो पिछला जन्म कर रहे हैं, गुरु जी तुहाडे इस कर्मा वास्ते, तुहाडे अगले जन्म वास्ते तुहानू धो रहे ने, तुहानू ड्राई क्लीन कर रहे ने। कभी भी सोच के देखियो कि गुरु जी सिर्फ मैं तो दो चीजा जानता है, गुरु जी का कुछ करन दे लोड़ नहीं, गुरु जी की लिखी हुई महाशिव की लिखी हुई शिव पुराण जिन्ना पढ़ सकते हो संगत जी, ओदा उन्ना ही पढ़ो, उहदे विच ना किसी की कोई है ना। अच्छा नंबर दो, गुरु जी कहते सीगे कि मेरे को लाना ना, ते आ जेड़े तुसी हाथां दे विच स्टोन्स पाने हो, सब ना वड्डे ग्रह गुरु जी ने। वो कहते अज संगत नूं एक रिक्वेस्ट है, एक्सपीरियंस तदी होएगा जे तुसी एक अच्छे सत्संगी हो, पॉजिटिव, और हमेशा उस गल नूं कंडेम करो जिहड़ी गुरु जी दे प्रोटोकॉल दे अगेंस्ट है। जे तुसी गुरु जी दे कोल भी जाना है ते पढ़ता को भी जाना है, ते इस गुरु ते उपर भार ना पाओ, आन दा कोई फायदा नहीं है। गुरु जी ने कहा जिन्ने भी तुसी हत्था च स्टोन पाने हो, उही मेरे तुहाडे दे विच एक ऑब्सटिकल्स है जिहड़ा तुहानूं उपर नहीं आन दिंदा। इस करके जे गुरु जी को आना है, बिल्कुल बिल्कुल पवित्र आत्मा बन के आओ, हत्था पैरां च जो कुछ पाया जला दियो, जिहदे जिहदे नाल तुहाडा कोई प्रॉब्लम उहनूं माफ कर दियो, जिहदे जिहदे नाल भी तुसी वैर रखे उहनूं छड्ड दियो, उह भले लोको, उह मेरी साध संगत च, मेरे साईं जी, जे गुरु तुहानूं, जद गुरु उहनां नूं माफ कर सकदा है, ते असीं वी की चीज़ है यार, एक बार करके तां देखो।
इन छोटिया छोटिया खुशियां तो गुरु खुश होंगे। मंगता कुछ तुम कोई मर्जी वेन्यू बना लो, एक मूंगी की दाल आलू पकौड़े की सब्जी ने थोड़ा गुरु खुश हो जाता है यार। की लोड़ नहीं, कोई डंबर करने की लोड़ नहीं है। गुरु जी की खुराक सत्संग है, जितना सत्संग कर सकते करो, कोई संगत बुलाने की लोड़ नहीं। अपने घर बैठो, गुरु जी की जोत जलाओ, गुरु जी नाल बिठाओ, अपने बच्चों के विचरो, टाइम स्पेंड करो यार, कितने कुछ करने की लोड़ नहीं। गुरु की है, गुरु पहले जो गुरु जी सके ना, गुरु जी है ने, गुरु जी कहते मैं कितने नहीं गया, मैं अपनी संगत के बीच ही बड़ा गुरु जी का आशीर्वाद है। जिहड़े भी गुरु जी के टाइम स्पेंड किया, चाहे वह मास्टर अंकल है, चाहे वह शिव अंकल है, उन्होंने साढ़े लिए बड़े, उन्होंने गुरु जी ने टाइम स्पेंड किया, साढ़े लिए पूजनीय ने। उन्होंने नाल मटकन आंटी है, DSP आंटी है, ओलगा आंटी है, सारिया के नाल सत्संग शेयर करने का मौका मिले। और मैं तो सिर्फ यही कहूँगा कि जे तुम अपने गुरु को पाना है, जे तुम कोई अपना सत्संग सुनाना है, तो संगत जी एक बारी अपने आप को गुरु जी के अगे समर्पित करके देखो। बड़ा सिंपल है समर्पित करना, ना किसी हवन कराने की लोड़ है, ना कोई गुरु पूजा मांगता है, ना थोड़ा गुरु कहता है कि आ उपाय कराओ। गुरु कहता है मेरी संगत की रिस्पैक्ट कर लो, मैं अपनी संगत च ही विचरदा है। गुरु जी ही संगत है, संगत ही गुरु जी है संगत जी। बाकी ज्यादा ना कहता हो, मैं कुछ ज्यादा इमोशनल हो जाता है। मैं तो यही कहूँगा जेड़ा गुरु जी का अज की डेट के कितने भी गुरु जी का लंगर मिलता है संगत जी, वो लंगर गुरु जी का किस्मत ना मिलता संगत जी। उस लंगर की एक एक बूंद नू खाओ, पता नहीं किस बूंद दे विच गुरु जी ने तुहाडे वास्ते थोड़ा कल्याण लिखिया है। उस साईं, उस पीर पैगंबर नू हवाले करके देखो, फिर तुसीं गुरु दी हो ते गुरु तुहाडा है। मैं यही कहांगा किसी दे नाल रिलेशन बनाने की लोड़ नहीं। किसी बंद जे तुसीं गुरु नाल जुड़ना या गुरु जी नू पाना है ना संगत जी, कभी भी गुरु जी दी दे विच शॉर्टकट कभी नहीं आऊगा गुरु ते संगत दे विच। कि मैं जे फलानी गुरु जी कहते नहीं, गुरु जी कहते सी मैं है, मैं सिगा, मैं ही रवांगा। संगत जी कदी किसी नू VAVIP ट्रीटमेंट ना दियो, मैं इंक्लूडिंग मैं सारे विचो ही, मेरी गल तो मेरे गल का भाव समझने की कोशिश करो। जुड़ना है तो गुरु ना जुड़ो, किसी भी बंदे नू किसी भी सत्संगत नू खर्चा करके इतने बुलाने की लोड़ नहीं है। उस नाल किसी 5 बच्चों की पढ़ाई कमिट कर लो, थोड़ा गुरु खुश होगा, क्योंकि ओदे विच भी गुरु जी की दित्ती हुई रूह है। जिस बंदे ने जिस हुण गल हैगी है पुरानी ते नवी संगत, ओ संगत जी नवी पुरानी दा तां खत्म हो गया। जिहड़ी नवी संगत है ना, ओ उहनां दी श्रद्धा ते पुरानी संगत नूं भी पिछे करदी है। उहनां ने तां गुरु जी ने तां अपनी पुरानी संगत ते नवी संगत च कदी फर्क नहीं कीता, ओह तां देण ओह तां दिंदे ने अखां बंद कर, ओह दिंदे ने विश्वास नाल, ओह दिंदे ने तुहाडी नीयत नाल, ओह दिंदे ने कि तुसीं अपनी नौनिदा दी कमाई करो, अपनी बच्चों जिहड़े संस्कार देने हैं वह अच्छे दिओ। और मैं कहना जिहड़े बच्चे गुरु जी नाल हुण जुड़ गए, उन्हां दा आने वाला फ्यूचर, उन्हां दी आने वाली लाइफ गुरु जी ने तां उन्हां नूं पहलां ही ब्लैस कर दिया। बाकी संगत जी बहुत दिल नहीं करता कि जे गुरु जी ने अज निमाने नूं मान बख्शिया है, बहुत वर्ड ने, बहुत सत्संग ने, गुरु जी की दित्ती हुई हर सांस का शुकराना, गुरु जी दित्ती हुई उस आस का शुकराना, गुरु जी के उस हर विश्वास का शुकराना, संगत के उस पैरों का शुकराना, गुरु जी ने सत्संग कराने का शुकराना। मैं कहना शुकराना करते रहो, कुछ मंगने की लोड़ नहीं है, ऑटोमोड थोड़े काम होने, सब विश्वास करो, लाइन च लग के जाओ, किसी को शॉर्टकट देने की लोड़ नहीं है, किसी को कोई VIP ट्रीटमेंट देने की लोड़ नहीं है। जो भी किसी ने कोई गुरु जी ने टाइम स्पेंड किया है, उदो गुरु जी ने पर्टिकुलर टाइम से उदा कल्याण किया है। उदे को कोई पावर नहीं है, उदे को कोई गिदड़ सिंह नहीं है, गुरु जी ने उस शरीर नू भी तकलीफ दिती है, क्योंकि इस शरीर के नाल ही दुख सुख ने। यह जरा पिंजरा ना, जरा इस सोल रूपी पिंजरे का कवर है, जिन्होंने अभी शरीर कहने हैं, जिसे अभी बड़ा माण करते हैं। संगत जी 5 मिनट नहीं लगने,
ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਸੋਲ ਦਾ ਤੋਤਾ ਉੜ ਗਿਆ ਨਾ, ਤੇ ਇਹ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਕਦੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਿਆਰ ਦੀ, ਇੱਕ ਸ਼ਰਧਾ ਦੀ, ਇੱਕ ਜੋਤ ਜਲਾ ਲਓ, ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ ਬੜਾ ਭੋਲਾ ਹੈ। ਔਰ ਜਿੰਨਾ ਕੁਛ ਇਹ ਤਾਂ ਉਹ ਐਫਡੀਆਂ ਦੇ ਦੂ, ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਐਫਡੀਆਂ ਦੇ ਦੇਗਾ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੀ ਪੂਰੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀਆਂ। ਮੈਂ ਦਾਦਾ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਦੀ ਲਿਮਿਟ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰ ਸਕਦਾ ਆਂਟੀ? अगर कर लीजिए, अगर थोड़ा सा और करो, यस कंटिन्यू अंकल, करो। हेलो, यस अंकल प्लीज कंटिन्यू कंटिन्यू। करो। हाँ, मैं क्या, अगर टाइम की लिमिट नहीं, मैं थोड़ा सा दिल कर रहा है मेरे को और बोलने का थोड़ा सा। हाँ प्लीज प्लीज अंकल प्लीज कंटिन्यू। हाँ, थैंक यू थैंक यू थैंक यू। मैं आपको ये बता रहा हूँ, आज की डेट में टाइम इतना मुश्किल चल रहा है, पता नहीं हम लोगों ने जब लॉकडाउन खत्म हुआ है, असि जो भी अपनी जाके संगत को मिले हैं, ਉਹ ਇਸ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡੀ ਬਲੈਸਿੰਗਸ ਕੀ ਹੋ ਗਈ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਮੂੰਹ ਦੇਖਿਆ ਦੁਬਾਰਾ। ਕਈ ਪਰਿਵਾਰ, ਕਈ ਸੇਵਾਦਾਰ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੋ ਚਲੇ ਗਏ। ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੇ ਕਰਮ ਕੀਤੇ ਕਿ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਸੋਲ ਨੂੰ, ਇਸ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਉਸ ਕਰੋਨਾ ਰੂਪੀ ਮਹਾਮਾਰੀ ਤੋਂ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਉਂ ਬਚਿਆ ਕਦੇ ਸੋਚ ਕੇ ਦੇਖਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਕੀ ਹੈ, ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਕੀ ਹੈ? ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਣਾਈਆਂ, ਸਾਊਥ ਪੋਲ ਨਾਰਥ ਪੋਲ, ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਔਰ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਭਿਖਾਰੀ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਤਾ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਰਿਸਪੈਕਟ ਦੇ ਦਿੱਤੀ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਖਰਚਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਪਿਆਸੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਨੁਸਖੇ ਨੇ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਡੁਗਰੀ ਧਾਮ ਤੋਂ, ਡੁਗਰੀ ਦੇ ਸੇਵਾਦਾਰਾਂ ਕੋਲ ਸੁਣ ਸੁਣ ਕੇ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ ਨੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਬੱਚੇ ਜੰਮਤੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਵਰਡ, ਜਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀਗੇ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਤੱਕ ਬੱਚੇ ਬਖਸ਼ਦੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਤਸੰਗ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ। ਖੰਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਟੀਚਰ ਸੀਗੇ ਮਾਸਟਰ ਅਤਰੀ ਜੀ, ਤਕਰੀਬਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਤਸੰਗ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਸੰਗਤ ਜੀ ਇਹ ਉੱਥੇ ਸ਼ਿਵ ਅੰਕਲ ਵੀ ਸੀਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸੀਗੇ। ਇਹ ਬੜਾ ਰੇਅਰ ਸਤਸੰਗ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕਰਾਂ। ਅਸੀਂ ਮਾਸਟਰ ਅਤਰੀ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚੱਲ ਗਏ ਖੰਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿਵਾਸ ਸਥਾਨ ਤੇ। ਇਸ ਦਾਸ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੜੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਦੀ ਅਤਰੀ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਬੰਨ੍ਹਤੀ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਆਪਣਾ ਸਤਸੰਗ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ। ਉਹ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਸਵਰੂਪ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਗਏ। ਕਹਿੰਦੇ, ਉਹ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਣ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਜਿਹੜੀ ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਗੁਰੂ ਮੰਨਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਗੁਰੂ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਜੀ, ਮੈਂ ਉਸ ਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਓ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇ ਹੱਥ ਚੱਕਿਆ ਹੋਵੇ। ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਟਾਈਮਲੀ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਓ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਕਹੇ ਹੋਣ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠ ਕੇ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਰੋਏ। ਕਹਿੰਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਆਤਮਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ, ਪਰਦਾ ਤਾਂ ਸੋਚ ਤੇ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਨਾ। ਕਹਿੰਦੇ, ਉਸ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਗੱਲ ਹੋਈ ਤੇ ਮੈਂ ਘੜੀ ਲਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਕੁਛ ਪਨਿਸ਼ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਵਰਡ ਨਹੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ, ਅੱਜ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਘੜੀ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਦੇ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਬੰਨੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ। ਦੋ ਤਿੰਨ ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਬੜੇ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣੇ, ਬੜਾ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਲੈਸ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਾ ਕੇ। ਫਿਰ ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਅੱਜ ਤੇਰੀ ਤੇ ਕੱਲ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆਏਗੀ, ਸਭ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਤੇਰੀ ਤੇ ਕੱਲ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆਏਗੀ। ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਕਰਮ ਕਰੋ ਕਿ ਸਭ ਨੇ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਉਣਾ, ਸਭ ਨੇ ਤੁਰ ਜਾਣਾ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾਉਣੇ ਪਏ ਆ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਿੰਨੇ ਖੁਸ਼ ਨੇ, ਔਰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਕਿਸ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਦੀਦਾਰ ਕਰਨਾ? ਉਸ ਲਈ, ਜਾਣ ਲਈ, ਉਸ ਮੋਕਸ਼ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਸਨਮਾਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸੰਗਤ ਜੀ ਕੁਛ ਅੱਛੇ ਕਰਮ ਕਰ ਲਓ। ਮਿੱਠਾ ਬੋਲਿਆ ਗੁਰੂ, ਮਿੱਠੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਤੇਰੇ ਬੋਲ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਤੇਰੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇਖ ਕੇ ਮੈਂ ਜੀਨਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਲਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਜੀ, ਇੱਕ ਅਰਦਾਸ ਕਰੋ, ਸਵੇਰੇ ਜਦੋਂ ਰਾਤੀ ਸੋਨੇ ਹੋ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਨੂੰ
अपने सामने घुमा लिया करो कि मैं कोई भी गुरु जी ने दिती हुई रूह नु नुकसान तो नहीं पहुंचाया, जे पहुंचाया तो उससे वेली माफ मांग लो। तुहाडा दाता, तुहाडा महापुरुष, तुहाडा विश्वास, तुहाडा साई, तुहाडा गुरु तुहाडे तो बहुत भोला है, पर तुहानू एक मिनट तो पहले ही माफ कर दे संगत जी। एक बारी मेरे कहन ते एक बारी तुसी इस चीज नू सोच के देखियो कि मुंह लेके जाएगा जब गुरु खड़ा हुआ तेरे अगे। गुरु जी ने बहुत ब्लैसिंग्स दित्तियां। गुरु जी हर चीज, मैं जदों दा जुड़िया ना गुरु जी ना, मैं नहीं जुड़िया, जदों दी संगत जुड़ी है, साडा सोचनी गुरु जी ने नहीं उपर करती है कि जे लैनी 10 रुपए की चीज है तो 1000 रुपए की आती है, और 990 रुपए कितों आते ने सानू नहीं पता। विश्वास करो गुरु तुहाडे कष्ट नूं घटा नहीं सकता क्योंकि उन्हें ही लिखे है सारा। हाँ, तुहाडे कष्टां दे वेग नूं वो घटा देगा सिर्फ तुहाडी श्रद्धा नाल, तुहाडे कर्मां दी गति नूं वो घटा देगा सिर्फ तुहाडे विश्वास दे नाल। बच्चियां नूं चंगे संस्कार दिओ, बच्चियां नूं समझाओ कि किसे नाल झूठ नहीं बोलना, किसे नूं आ नहीं करना, हो सके ते बच्चियां नूं मंत्र जाप करन दी आदत पाओ। जिन्हां जिन्हां कोल लॉकेट ने गुरु जी दा लॉकेट प्रसाद बच्चों के गलियां च पाओ, उहदे नाल की होएगा 24 घंटे गुरु की रख, गुरु की रख अपनी संगत के बच्चों के नाल। बच्चों विश्वास करके देखो गुरु तुहानू तार देगा, जो जो अज सारे बच्चों के दिमाग च है, मैं परम पिता परमात्मा उस गुरु जी के दरबार च कहना है एक बार विश्वास कर लो कि एवरीथिंग इज पॉसीबल, हर गुरु के दरबार च हर एक चीज पॉसीबल है। बेशर्ते द्वेष की भावना बार बार कहना पे, इस गुरु की आत्मा नू अंदर वसाने लई इस द्वेष नू अपने मन चो कढ़ दिओ, क्योंकि या द्वेष नू बसा लो तो या गुरु जी नू बसा लो। द्वेष की भावना नाल कोई कर्म करूंगे वह तुहाडे अनुरूप ही जाएगा, प्यार ना करूंगे तो सीधा डायरेक्ट गुरु जी दीआं ब्लैसिंग्स बन के 100 गुना तुहाडे कोल वापिस आने, क्योंकि गुरु जी दीआं ब्लैसिंग्स वह एफ डी है जिहदा ब्लैसिंग का इंटरस्ट तुहाडीआं 7 पुश्तां नू मिली जाना है। कोशिश करके देखो, कहिंदे ना मैं ये खा के नहीं जा सकता, मैं वह नहीं कर सकता। संगत जी ये शरीर भी बड़ा पापी है, बड़ा खाता पीता से बहुत ज्यादा, जिन्होंने कहें कि तुम कोई मेजरमेंट नहीं, पता नहीं किना कर दिया, पर हूँ इमेजिन नहीं करोगे हूँ उधरले तामस भोजन वाल यकीन ही नहीं जाता। क्यों? इसलिए कि मैं हूँ पता नहीं बहुत ही निकल गई, थोड़ी रह गई, हूँ कर्मों को जे सुधार सकते हैं थोड़ा यार नित सिमरन कर लो भाई, मुड़ के पता नहीं कड़ा शरीर मिलना है, जे मिलिया तो ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय, इसका पाठ कर लो, थोड़े श्वासों नू, थोड़ियां आसां नू, थोड़ी सोच नू, थोड़े विश्वास नू ये मंत्र जाप पवित्र कर दूगा सा सकते। गुरु जी का मैं फिर बार बार कहना, गुरु जी का जिन्ना जल ग्रहण कर सकते हो उस जल नू ग्रहण करो संगत जी, कितने जान की लोड़ नहीं है, कितने जान की लोड़ नहीं है, बस एक विश्वास, एक रिस्पेक्ट बना के कमिटमेंट ना करो कि मैं गुरु जी के स्वरूप की सेवा करनी है, अज तो बाद मैं सब ने रिस्पेक्ट ना बोलना है, अज तो बाद मैं जो भी जाना है मैं गुरु जी ने अपने नाल लेके जाना है, मैं जो भी किसी संगत ने गल करनी है मैं निम के गल करनी है, जो निमया सो पाया, जोड़ा निमेगा जिड़ी चीज निमदी है ना संगत जी उ रोटेशन होकर चक्कर चाहती है, जिड़ी उपर हैगी है वो तो फिर गिरती है। कहते नहीं है सतगुरु मैं तेरी पतंग, जे मैं लुटी गई तो मेरी एग्जिस्टेंस खत्म हो जानी है, इस करके हे परम पिता परमात्मा मेरी इस पतंग नू, मेरी इस सोल नू, मेरे इस विश्वास नू अपने कर्मा दे नाल, अपने विश्वास दे नाल, अपने चरणा च अपनी तुली च बख्श, बख्श दात्या, बख्श दात्या, बख्श दात्या, मैं तो यही कहूंगा। कुत्ते नहीं जान दी लोड़, महाशिव ओ गुरु जी ने संगत पता किदां बनाई है, गुरु जी ने संगत बनाई है टोटे चावल कट्ठे करके, संगत जी टोटे चावल चो बासमती कढ़ के संगत बनती है, विश्वास दे विच गुरु जी है, विश्वास करो कितने जान की लोड़ नहीं है संगत जी। बहुत मैं कहना है कितने भी, मैं तुहानू दो चीजा फिर कहांगा, कमिटमेंट करो
छोटे रस्ते कटने बंद कर दियो। किसी भी शरीर च गुरु जी की कोई पावर नहीं है, वह एक शरीर सिर्फ एक शरीर ही है। मैं कुछ कहना चाहना है, मैं तुहानू कुछ खुल के कह नहीं पा रहा, इस करके सब नू एक रिस्पैक्ट दियो एक लिमिट तक। कुछ भी करना है, जे किसी नू बाहर बुलाना या कितने भी बुलाना, कितने कोई करन दी लोड़ नहीं। सिर्फ गुरु जी दे नाल डायरेक्ट कनैक्शन करो, ना तुहानू तुहाडे पाप सागर तो तुहाडा हाथ फड़ के तुहाडे गुरु ने ही पार लगाना है, ना किसी एक्स ने ना किसी वाई ने। तुसी हो, तुहाडा विश्वास है, जिथे विश्वास है उत्थे गुरु है, जिथे गुरु है उत्थे संगत है, जिथे संगत है उत्थे सत्संग है, जिथे सत्संग है उत्थे गुरु जी का डिवाइन प्रसाद है, उहनू खाओ। गुरु जी दे जो सत्संग ते जाने असीं तां यकीन नहीं मनोंगे, इस दास नू 7 साल जलंधर मंदिर की सेवा करन दा भी मौका मिले। और असीं ऐदा बुल्ले लुटदे सीगे उस वेले, उह दिनां नू याद करदे आ। कहिंदे ना बीतिया हुआ समय वापस नहीं आंदा, ये कर्मां दी कमाई है संगत जी, जिन्नी कर सकदे हो कर लो, जिन्नी कर सकदे हो कर लियो। ये रेट ऑफ इंटरेस्ट दोबारा नहीं मिलना, ये गुरु दोबारा नहीं मिलना, ये योनी दोबारा नहीं मिलनी, ये संगत दोबारा नहीं मिलनी। जिन्ना कर सकदे हो रिस्पैक्ट करो, ज्यादा ना करदा होया। मैं संगत दे कोलो क्षमा प्रार्थी हां, माफी मंगदा है जे मेरे कोलो कोई कुछ गलत किसी गल का विश्वास हो, क्योंकि मैं एक गुरु जी का एक सीधा जिहा सेवादार है। मैं जो देखता मैं बोल पाना, मैं हमेशा दिलों बोलता, मैं कभी जुबान च नहीं तोलता, क्योंकि दिल हमेशा कभी झूठ नहीं बोलूगा। मैं संगत दे विच हर नू बेटा जी भैन जी, क्योंकि पता नहीं किस रूप च गुरु जी ने आ जाना यार। इस करके ज्यादा ना कहता हो, मैं संगत को, क्योंकि हूँ टाइम भी बहुत हो गया, मंत्र जाप का टाइम है, मैं सारी संगत न फिर बारंबार शुकराना मेरे उस गुरु का। शुकराना बहुत जरूरी है संगत जी, ये शुकराना सवेर शामी कर दे रहा करो, शुकराना उस टाइम का, शुकराना इस मनुष्य जोनी देन का, शुकराना हर उस ओ सांस का, शुकराना हर एक सत्संग का, शुकराना गुरु जी की हर उस दी हुई मेहर का, शुकराना गुरु जी की हर दी हुई सांस का, शुकराना गुरु जी दे हर उस प्यार का। शुकराना करते करते जिंदगी कटो, कुछ नहीं है, तुसी हो तुहाडा गुरु। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। इस दो लाइना दे विच तुहाडी मुक्ति है, इस दो लाइना गुरु जी ने तुहाडी मुक्ति का द्वार खोलिया। जाओ इनू पकड़ लो, इतने इंटरस्ट लवा लो, कितने जाने की लोड़ नहीं है। फिर मैं कहूंगा गुरु जी की संगत की रिस्पैक्ट, गुरु जी का जल प्रसाद लो, गुरु जी का लॉकेट अपने गले च जरूर पाओ, और किसी भी इस रूह नू इंपोर्टेंस देने की लोड़ नहीं है। सिर्फ गुरु जी दे नाल डायरेक्ट कनैक्शन जोड़ो, गुरु जी ने ही पाप सागर तो पार करना है। जय गुरु जी।